students, we have started our multi-enzyme complex, that is PDH, pyruvate dehydrogenase complex. We have completed our first part of PDH, multi-enzyme complex. We have shown the formation of multi-enzyme complex, what it consists. It consists of three enzyme units and five coenzymes. Apart from this, we have discussed about the mechanism of PDH complex. Plus, we have discussed that in which reaction this PDH is involved, right from glycolysis to mitochondrial membrane or to ETC. Okay. So, these all the points we have discussed in our previous lecture or previous video. Now, in this video, we will discuss about the regulation of this PDH complex or multi-enzyme complex, and our last point, which is quite simple and small, that is isozyme or isoenzyme. Okay, so before going to this isozyme and iso or isoenzyme, we will first see our remaining part, that is regulation of multi-enzyme complex PDH, pyruvate dehydrogenase. Let's begin now. Now, this pyruvate dehydrogenase complex, it is regulated generally by two processes, that is phosphorylation and dephosphorylation. It's very simple: phosphorylation, addition of phosphate; dephosphorylation, removal of the phosphate. Bas yahi do mechanism par aapka PDH complex regulate hota hai. Very simple to understand. Let's see. ये डायग्राम आपको एक बार समझ गए तो आपको सब कुछ समझ गया अबाउट द रेगुलेशन. सी, इट स्टार्ट्स फ्रॉम देयर. इट इज द साइक्लिक प्रोसेस, कंटीन्यूअस प्रोसेस. ओके, नाउ पीडीएच कॉम्प्लेक्स व्हिच इज इनएक्टिव. मैं आपको एक बात बता दूं बिफोर गोइंग टू दिस दिस डायग्राम और दिस रेगुलेशन. अब ये जो आपका पीडीएच कॉम्प्लेक्स है, ये एक्टिव कब होता है? जब इसके पास फॉस्फेट ग्रुप नहीं होता. ओके, जब पीडीएच कॉम्प्लेक्स के पास फॉस्फेट ग्रुप नहीं होता तब ये एक्टिव होता है. ओके, और अगर पीडीएच कॉम्प्लेक्स के पास फॉस्फेट ग्रुप है तब वो इनएक्टिव फॉर्म में है. थोड़ा सा ऑपोजिट केस है. ठीक है, अगर पीडीएच कॉम्प्लेक्स के पास, इफ पीडीएच कॉम्प्लेक्स कंसिस्ट फॉस्फेट ग्रुप, देन इट इज इन इनएक्टिव स्टेट. इफ पीडीएच कॉम्प्लेक्स शोज एब्सेंस ऑफ फॉस्फेट ग्रुप, देन इट इज एक्टिव स्टेट. सी, एक्टिव यहां पर कहीं भी मैंने फॉस्फेट नहीं दिखाया है, इनएक्टिव यहां पर मैंने फॉस्फेट दिखाया है. ठीक है, सो इनएक्टिव कब? जब फॉस्फेट प्रेजेंट होता है. एक्टिव कब? जब फॉस्फेट एब्सेंट होता है, फॉस्फेट प्रेजेंट नहीं होता है. ये एक जनरल आप कहीं भी जनरल हिंट है टू रिमेंबर दिस मैकेनिज्म. ओके, लेट्स स्टार्ट फ्रॉम दिस. अब पीडीएच कॉम्प्लेक्स, सपोज पीडीएच कॉम्प्लेक्स बी, नाम ऐसे ही दिया है, पीडीएच कॉम्प्लेक्स बी, ये इनएक्टिव फॉर्म में है, यानी कि क्या, इसके ऊपर फॉस्फेट ग्रुप प्रेजेंट है. नाउ वी हैव टू कन्वर्ट दिस इनएक्टिव इनटू द एक्टिव फॉर्म. मतलब क्या करना पड़ेगा हमें, इसके ऊपर का फॉस्फेट ग्रुप निकालना होगा, राइट? क्योंकि उसका एक्टिव फॉर्म क्या है, जो उसके ऊपर फॉस्फेट ग्रुप प्रेजेंट नहीं होता, देन इट इज इन एक्टिव स्टेट, इजंट इट? सो फॉर रिमूवल ऑफ द फॉस्फेट ग्रुप, व्हाट वी आर कॉलिंग दैट इज नोन एज द डीफॉस्फोराइलेशन. तो अब इसका फॉस्फेट ग्रुप हमें निकालना है. सो इट विल बी रिमूव्ड बाय द एंजाइम पीडीएच फॉस्फेटेज. ओके, डीफॉस्फोराइलेशन मतलब फॉस्फेट ग्रुप निकालना. It is done with the help of enzyme PDH phosphatase. In previous video also we have discussed that when we want to add the phosphate group, then kinase enzyme is involved. If you want to remove the phosphate group, then phosphatase enzyme is involved. Here we want to remove the phosphate group from this complex, so here PDH phosphatase is involved. Apart from this PDH phosphatase enzyme, we use different coenzyme
PDH complex. Okay, now this, once the phosphate is been removed with the help of this PDH phosphatase and certain coenzymes, then it is converted into the active form PDH complex. यहाँ पर कहीं भी phosphate group नहीं है, removal of the phosphate group, inorganic phosphate निकल चुका है. ठीक है, now here मतलब ये जो enzyme है, it is involved for the activation. So I have wrote here for activation. Next, now once the complex has been activated, phosphate group is been removed. Okay. Now again the cycle is been flown. This active form is converted into regulation. देख रहे हैं ना? तो वो continue process चलती रहेगी. This active is converted further into the inactive form by the enzyme kinase. अभी active form में convert करना है तो क्या करना होगा? Phosphate group add करना होगा. कौन करेगा phosphate group add? The enzyme PDH kinase. Okay. This enzyme is involved for the addition of the phosphate group with the help of the coenzyme like. अब यहाँ पे दो processes हैं. कौन से हैं? Negative, positive. Means what? Now this NAD plus coenzyme A and pyruvate. This will inhibit the enzyme activity. ठीक है, अगर ये coenzyme use करते हैं तो ये इस enzyme की activity क्या करेंगे? Inhibit करेंगे. और अगर हम ATP, NAD या acetyl CoA use करते हैं तो it will promote. Okay, this coenzymes will promote the addition of the phosphate group and this coenzyme will inhibit the addition of the phosphate group. तो दोनों दिखाया है, ठीक है? तो इसके addition की वजह से क्या होगा? Phosphate group will be added and this inactive, sorry, this active form will convert into the inactive form. So this coenzyme, दोनों भी दिखाया है, ठीक है? कौन से coenzymes phosphate की addition stimulate करते हैं और कौन से coenzyme phosphate की addition inhibit करते हैं? Both the process have been shown here, okay? So this coenzymes, they stimulate the addition of the phosphate and convert this active into the inactive form and this inhibit the addition of the phosphate, okay? So इसका पूरा जो overall net result है वो यहाँ पर दिखाया है. इस cycle का net result हमें मिलता है in presence of high energy molecules or in presence of high energy compounds. कौन से है high energy compounds? Like ATP, NADH, okay? और we can say pyruvate, जैसे कि ये acetyl CoA, ATP, NADH, pyruvate, ये high energy compound है, ठीक है? अगर ये compound present होंगे तो PDH is turned off. PDH complex क्या होगा? जो mechanism हमने earlier video में देखा, it will be turned off. वो mechanism होगा नहीं, okay? So it will be turned off. Why? Because enough amount of energy is already present in that reaction. So it is not necessary to produce high energy. हम regulate कर रहे हैं. मतलब हम क्या करें? Control कर रहे हैं. अगर high production है, तो उसे हमें control करना है. उसे stop करना है, okay? और अगर low production है, तो हमें उसका production increase करना है. Definitely. अगर low production होगा, तो फिर वो reaction, वो mechanism carry out होगा. ओके, अगर हाई प्रोडक्शन ऑलरेडी एनर्जी है, ऑलरेडी एटीपी है, हाई एनर्जी कंपाउंड्स है, तो इट इज नॉट नेसेसरी टू रेगुलेट, इट इज नॉट नेसेसरी टू सिंथेसाइज द एनर्जी, राइट? तो फिर यहाँ पर ये पीडीएच कॉम्प्लेक्स एनर्जी सिंथेसाइज नहीं करेगा बिकॉज देयर इज नो नीड बिकॉज ऑलरेडी हाई एनर्जी कंपाउंड्स आर प्रेजेंट. ओके, सो दिस इज ऑल अबाउट द मल्टी एंजाइम कॉम्प्लेक्स दैट इज पाइरूवेट डीहाइड्रोजिनेज. ओके, now our last point is isozyme or it is also known as the isoenzymes. Now these are a complete different point. Okay, multi enzyme complex ye alag humne dekha regulation aur uska mechanism. Ab ye ek alag point hai jo bahut simple aur short point hai. Theek hai, isoenzyme ko hi isozyme bola jata hai. Iski simple definition hai, same function. आइसो किस फॉर्म? सेम. अगर हम इसको स्प्लिट करेंगे तो आइसो का मीनिंग होता है सेम. एंजाइम, सेम एंजाइम और वी कैन से सेम फंक्शन बट डिफरेंट इन देयर केमिकल फिजिकल प्रॉपर्टीज. ये हो गए इसकी सिंपल डेफिनेशन. क्या है आइसोजाइम्स? आइसोजाइम्स आर दी एंजाइम्स विच परफॉर्म द सेम फंक्शन.
but they differ in their physical and chemical properties. इसके second definition करनी अगर हमें पढ़ी तो the second definition will be the isozymes are multivariate units or different subunits. Okay, isozymes contain or isozymes are different subunits. अब ये second definition, पहली definition समझ आती है? Same function but different properties, or we can say different chemical physical structure. But second definition जो है कि isozymes consist of different subunits. How they consist of different subunits? डायग्राम. ओके, नाउ एग्जांपल अगर इसका देखा जाए तो द एग्जांपल इज मैमेलियन लैक्टेट डीहाइड्रोजिनेज, दैट इज एलडीएच, लैक्टेट डीहाइड्रोजिनेज व्हिच इज मैमेलियन, वी कैन से मैमेलियन एंजाइम, इट इज सिंथेसाइज्ड इन ह्यूमन बीइंग, सो द नेम इज मैमेलियन लैक्टेट डीहाइड्रोजिनेज. ओके, अब इसके डिफरेंट आइसोजाइम्स है, फंक्शन एक ही है लेकिन डिफरेंट स्ट्रक्चर से डिफरेंट आइसोजाइम्स है. कौन कौन से डिफरेंट आइसोसाइम्स हैं? LDH1, LDH2, LDH3, LDH4 एंड LDH5. लाइक दैट इट कंसिस्ट ऑफ फाइव डिफरेंट आइसोसाइम. लैक्टेट डीहाइड्रोजिनेज के फाइव डिफरेंट आइसोसाइम हैं, राइट फ्रॉम 1 to 5. नाउ क्वेश्चन अराइजेस, व्हाई इट कंसिस्ट ऑफ डिफरेंट आइसोसाइम्स? एक में नहीं चलेगा, इट्स सिंपल लॉजिक, इजंट इट? कि एक, व्हाई द वन एंजाइम कांट परफॉर्म द फंक्शन, व्हाई इट्स रिक्वायर्ड डिफरेंट पॉलीमेरिक यूनिट्स, इजंट इट? ये क्वेश्चन अराइज होता ही है. तो इसके पीछे बहुत सिंपल आंसर है. द आंसर बिहाइंड दिस क्वेश्चन इज, इट्स रोट ऑलरेडी इन द बुक ऑन द बोर्ड, सी दिस एंजाइम नीड टू फंक्शन इन मेनी डिफरेंट सेल्स और इन मेनी डिफरेंट बॉडी पार्ट्स, so it is included in different subunit form or different isozymes form. Getting my answer? Question का answer क्या है कि इस enzyme को अलग-अलग cell में अपना काम करना पड़ता है, अपने function perform करने पड़ते हैं. तो एक enzyme हर जगह नहीं जा सकता, तो इसीलिए वो बांटा गया है, वो distribute किया गया है, उसमें isozymes तैयार किए गए हैं. तो एक isozyme एक part में जाएगा, like liver, kidney, अलग-अलग cell होते हैं, liver, kidney, WBC, RBC, heart, brain, your every organ. So इसका function हर organ में present है. So इसके different forms से, different isozymes से, हमने एक example consider किया, that is lactate dehydrogenase. क्या करता है? Lactate, मतलब ये जो enzyme है, lactate dehydrogenase, it converts lactate into the pyruvate, which is a metabolic reaction, okay, with the help of NAD to reduce into the NADH. So this is the simple reaction. Okay, so that is there. Now this LDH, that is lactate dehydrogenase, it is based on two different units. मतलब अगर आप इसका composition देखेंगे, तो it is made up of two different units, that is A and B. In some books the numbers are different, like MH ऐसे कुछ अलग-अलग numbers हैं. ओके, लेकिन द क्राइटेरिया इज द सेम. यहां पर एग्जांपल के लिए ए एंड बी सब यूनिट, योर एलडीएच एंजाइम इज मेड अप ऑफ टू यूनिट्स और इट इज बेस्ड ऑन द टू यूनिट्स ए एंड बी. जो मैंने आपको पहले सेकंड डेफिनेशन कही थी कि इट इज मेड अप ऑफ सेवरल यूनिट्स, मतलब इट कंसिस्ट ऑफ द डिफरेंट यूनिट्स, सो डिफरेंट यूनिट्स ए एंड बी. लेट्स सी नाउ, अगर द येलो कलर इज बीन शोन इन, मींस द ए इज शोन इन येलो कलर एंड बी इज शोन इन द orange shape or orange color. Okay, now here all
ऑर्गन में, मतलब जो मैंने लीवर, हार्ट, मसल, डब्ल्यूबीसी, किडनी लिखा है, इन दिस ऑर्गन दे आर प्रेजेंट इन द लार्ज अमाउंट, मींस दिस 3A1B यूनिट इन लार्ज अमाउंट में प्रेजेंट है मसल में, 2A2B ये लार्ज अमाउंट में प्रेजेंट है डब्ल्यूबीसी में, 1A3B ये लार्ज अमाउंट में प्रेजेंट है किडनी में, ओके, बट एट द सेम टाइम A1B1 A2B2 इवन दिस आइसोजाइम्स आर आल्सो प्रेजेंट इन द किडनी बट इन द लार्ज बट इन द स्मॉल बट इन द स्मॉल गेटिंग माय पॉइंट 1A और 3B सब यूनिट ये लार्ज अमाउंट में प्रेजेंट है किडनी में, ठीक है, लेकिन किडनी में इसी के अलावा A1 B1 A2 B2 भी सब यूनिट प्रेजेंट है लेकिन स्मॉल अमाउंट में, माइनर अमाउंट में, कम अमाउंट में, उसी की तरह है लीवर, ओके, लीवर शोज द प्रेजेंस ऑफ आइसोजाइम्स और दिस फोर कंप्लीटली ए फोर ए प्रेजेंट है उसमें, ठीक है, लेकिन लीवर में इसके अलावा A2 और B1 भी प्रेजेंट है बट इन द स्मॉल अमाउंट इन फ्यू अमाउंट, ठीक है, ऐसे भी है, दिस आर द कांसेप्ट और दिस इज द कांसेप्ट ऑल अबाउट द आइसोजाइम्स, सो इन दिस वे वी हैव कॉम्प्लिकेटेड आवर मेटाबॉलिक रेगुलेशन चैप्टर आल्सो, ओके, व्हाट वी हैव सॉन वी विल क्विकली सी जस्ट पॉइंट्स, हमने आज देखा आइसोजाइम्स क्या थे, आइसोएंजाइम्स के बाद हमने देखा मल्टी एंजाइम कॉम्प्लेक्स विद द एग्जांपल पाइरूवेट डीहाइड्रोजिनेज एंड इट्स रेगुलेशन, ओके, एंड वी हैव आल्सो सॉन द फीडबैक इनहिबिशन एलिस्टेरिक एंजाइम कंपार्टमेंटलाइजेशन ऑफ एंजाइम्स एट सेलुलर लेवल देन जाइमोजेन्स, ओके, तो ये सब हमने क्यों देखा, जस्ट टू रेगुलेट आवर मेटाबॉलिक रिएक्शन सो दैट आवर बॉडी कैन कैरी आउट द नॉर्मल फंक्शनिंग ऑफ डिफरेंट सिस्टम, दैट्स इट, ओके, सो दैट दिस वाज ऑल अबाउट द मेटाबॉलिक रेगुलेशंस।